हेलो माय यूट्यूब फैमिली। आज हम देखेंगे सर्दी जुकाम कफ के लिए, खांसी के लिए, इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए, निमोनिया में बहुत ही उपयुक्त तुलसी वाला काढ़ा, जिसे आप 3 दिन तक ले आपकी हर बीमारी चुटकियों में ठीक हो जाएगी। आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले हम ले लेंगे एक बर्तन में डालेंगे 1.5 गिलास पानी। इसी के साथ जाएगा 1 चम्मच बारीक किसा हुआ अदरक। इसके बाद हम डालेंगे 2 लौंग, 2 से 3 ब्लैक पेपर। इसी के साथ डालेंगे 2 हरी इलायची। चुटकी भर हम डालेंगे हल्दी। हल्दी सर्दी में जुकाम में बहुत ही काम अच्छे से करती है। इसी के साथ डालेंगे 1 चम्मच चाय पाउडर। इसके बाद हम डालेंगे तुलसी के पत्ते। यहाँ पर मैंने तुलसी के पत्तों को अच्छे से धो लिया है। उसके बाद हाथ से इस तरह से क्रश करेंगे और इसमें डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें और इसे उबलने रख देना है। हमें 1 गिलास पानी होने तक इसे अच्छे से उबाल लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो काढ़ा है वो अच्छे से उबल चुका है। इसके जो पूरे फ्लेवर है वो उबलने के बाद ही काढ़े में आते हैं। अब यहाँ पर उबलने के बाद हम इसमें डालेंगे जायफल। चुटकी भर जायफल हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से उबलने देंगे। तो देखिए हमारा जो काढ़ा है वो अच्छे से उबल चुका है। जब यहाँ पर मैंने गैस बंद कर दिया है। हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच शहद। आप इसमें गुड़ पाउडर भी डाल सकते हो, जिससे ये बहुत ही हेल्दी, बहुत ही बढ़िया बन जाता है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी ये काढ़ा आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इन सर्दियों के दिनों में बच्चों को ज़रूर दें और आप भी ज़रूर लें। आपकी सर्दी जुकाम कफ और निमोनिया जैसी बीमारियां चुटकियों में दूर हो जाएगी। आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।